हेलो फ्रेंड्स, एक नया वीडियो पर आपका स्वागत है। जो लोग चैनल पर नया को प्लीज सब्सक्राइब करो और एक लाइक करो। आज इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करेंगे बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड, जो आप लोग नॉर्मल डे टू लाइफ में जो टाइपिंग हो। और एक कीबोर्ड है आर्सर की तरफ से एस्ट्रा M200 मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड, जो ब्लू की से है। जो टाइपिंग जो साउंड है ना, तो साउंड क्लिक साउंड तो होगा ये, तो एक ब्लू कीज के साथ होगा। तो इसका रेजिस्टेंस कीज होगा और फुल साइज का कीबोर्ड होगा। ऑन 104 कीज के तरह होगा और ऑल एंटी होस्टिंग कीज मिलेगा। और ये RGB कीबोर्ड होगा, फुल्ली RGB, जो कस्टमाइज कर सकते हैं। 21 RGB मोड देखने को मिल जाएगा एक कीबोर्ड में। तो चलो, एक कीबोर्ड जो है ना बॉडी भारी होगा, तो चलो इसको हम पसंद करेंगे। तो 1 केजी आसपास होगा। ये देख सकते हो, मैंने पूरा आप लोग देख सकते हो इधर सारी तरफ एक्स्ट्रा M200 मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड फुल कस्टमाइज आप लोग कर सकते हो। फुल पर कीज आप लोग RGB देखने को मिल जाएगा। तो इसको अनबॉक्सिंग करें तो सबसे पहले इधर देख सकते हो जो कीबोर्ड है ना, कीबोर्ड आप लोग को देखने को मिल जाएगा। जो कीबोर्ड आप लोग देख सकते हो, तो कीबोर्ड बहुत भारी है, 1 केजी के ज्यादा ही होगा एक कीबोर्ड। आप लोग देखने को मिल जाएगा। देखो फुल कीज। और इधर देखो एक मैनुअल देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग काम आएगा तो आप लोग पढ़ सकते हो मैनुअल। और एक थैंक यू कार्ड आप लोग देखने को मिल जाएगा। और इसमें एक केबल देखने को मिल जाएगा। तो टाइप सी केबल के जो ब्रेडर केबल देखने को मिल जाएगा। देखो टाइप सी से आप देखो कनेक्टिविटी टाइप से आप लोग कनेक्ट कर सकते हो। इधर ऐसे आप लोग जो कॉर्ड है ना, इसको निकल सकते हो। इधर एक देखो आप लोग आप कर सकते हो। इधर 2 स्टैंड देखने को मिल जाएगा। इधर कीबोर्ड के देखिए, तो इधर स्टैंड और इधर कीबोर्ड में साइज आप लोग देख सकते हो। कीबोर्ड पूर्ण पार की सब लोग RGB देखने को मिल जाएगा। पार की RGB देख सकते हो। आशा की तरफ से कीबोर्ड है। देखो आप लोग स्विच आप लोग देख सकते हो, ब्लू कीज के साथ आएगा। ब्लू कीज देखने को मिल जाएगा इस कीबोर्ड में। तो क्लिक साउंड आप लोग देखने को मिल जाएगा। तो ये आशा जो है ना, नया ब्रांड है। तो एक जो कीबोर्ड है अगले साल 2022 में ही लॉन्च हुआ था। एक जो कीबोर्ड है ना, देख सकते हो कीबोर्ड आप लोग सारों तरफ से आप लोग देख सकते हो। तो रुपये की आप लोग को मिल जाएगा। और इधर देख सकते हो एक जो आरसा का एक कीबोर्ड आप लोग देख सकते हो। तो इसमें जो 21 RGB मोड है ना, आप लोग को इधर देख सकते हो। 21 RGB मोड आप लोग देख लो इधर। तो इतना था वीडियो। तो वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ। जॉइन बने मतलब एक साथ लाइक करो, ऐसा को प्लीज सब्सक्राइब करो, प्लीज सब्सक्राइब करो। देख सकते हो 21 RGB मोड देखने को मिल जाएगा।